तो देखो ये साउंड कार्ड का मॉडिफिकेशन देख लो। इस साउंड कार्ड लगा दिया अपन ने, इसी कंडीशन है। पहले साउंड ऐसी बाहर निकालनी है आपको, ये साउंड ऐसी बाहर निकाल दी, ये साउंड कार्ड हो गया। साउंड कार्ड को मैंने वोल्टेज दे दी 12 वोल्ट, जो कि इधर आ रही थी। ये 12 वोल्ट ग्राउंड देने के बाद अब इसको देना है, देखो स्पीकर कनेक्ट कर दिया L+R वाले से, ये स्पीकर कनेक्ट हो गया। अब हमें देना पड़ता है सिग्नल के लिए R वाले से कनेक्ट कर लो या L वाले से एक पोलराइज कैपेसिटर कनेक्ट कर लो, ये अपन ने कनेक्ट कर रखा है। इसकी जो दूसरी पिन बचेगी, ये वाली पिन, इसको तुमको IC की पिनों पे लगाना है और गाना चला के रख देना है। जैसे कि इसके अंदर गाना चला के रखा हुआ है, ये चल रहा गाना, तो इसकी दूसरी पिन है, इसको पकड़ना है, इसको ऐसे टच ना हो जाए बस, ये वहाँ से, हाँ बस पकड़ लो। तो दूसरी पिन जो है तुमको स्टेप बाय स्टेप सिंगल पिनों पे नहीं आई आवाज़, फिर दूसरी पे जाओ, ये तीसरी पे लगाना है, देखो आवाज़ आ गई। तो ऐसे तुम इसको मॉडिफाई कर सकते हो।